उठाते हैं। अरे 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 ये तो आपस में लड़ाई करने के लिए कह रहा है। अरे लड़ो मत तुम लोग, लड़ रहे हो। स्पाइडरमैन लड़ो मत तुम लोग, लड़ो मत। अरे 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 रहने दो, अब बस करो। दोनों ही खिलाड़ी आपस में लड़ रहे हैं। बहुत ही बड़ा तो मुकाबला होने वाला है। वो देखते हैं कौन जीतता है। अरे ये लगा ये अभी जीतने ही वाला है, कोनो एक ही जीतेगा। तो चलो देख ही लेते हैं कौन जीतता है। और ये लगा छक्का। अब ये दूसरा खिलाड़ी, दोनों आपस में कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं। चलो देखते हैं कि कौन इसमें जीतता है। ये दोनों को लड़ाई कर रहा है। ओ ये लड़ो मत तुम लोग, हो कितना मारोगे। चलो उठो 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 उठो। ये दोनों आपस में लड़ाई कर रहा है। चलो इसको बॉलिंग फोड़ने के लिए देते हैं। दोनों खिलाड़ी बैलून फोड़ेगा। चलो फोड़ो भाई, बैलून फोड़ो। अरे ये तो फूट ही नहीं रहा। तुम लोग कितने कमजोर हो, खाते नहीं हो। अब ये दोनों यहाँ पे लेट गए हैं। अब ये दूसरा खिलाड़ी, आपस में ये दोनों अपने आप में मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। तो चलो इस दोनों को लड़ाते हैं। तो चलो दोनों को एक साथ दोनों का कंपटीशन कराते हैं। चलो बैलून फोड़ते हैं। चलो बैलून फोड़ने के लिए एक दूसरे को अपने बीचों बीच रखते हैं। तो चलो ये फूट गया। देखो इसको ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ा, ये तुरंत फूट गया दूसरे वाले स्पाइडरमैन से। ये तो तेज निकला। चलो ये तो फिर दोनों सोच गए हैं। इसको उठाते हैं, जगाते हैं। अरे ये कितना नींद में है। उठो साले, उठो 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 उठो। और ये स्पाइडरमैन फिर से सो गए हैं। तो इसको यहाँ से निकालना पड़ेगा। चलो यहाँ से सोए हो, चलो निकलो, भागो। इसको यहाँ से निकाल देते हैं। चलो स्पाइडरमैन ये कोई काम का नहीं है। चलो इसको निकालो। ये तो निकल गया। अब ये दूसरा स्पाइडरमैन, इसे भी निकालना पड़ेगा। चलो हाँ निकालना ही पड़ेगा। चलो उठो उठो, बहुत थक गए तुम लोग, बहुत आलसी हो। चलो निकलो। ये भी इसको अब निकाल देते हैं। चलो तुम लोग कोई काम के नहीं हो, तुम थक जाते हो, सो जाते हो। तो ये भी स्पाइडरमैन निकल गया। अब ये स्पाइडरमैन बचा है। चलो स्पाइडरमैन चलो तुम लोग अभी इसको हम यहाँ पे बैठा देते हैं और इसको हम भगाते हैं यहाँ से। चलो भागो यहाँ से तुम्हारा। चलो निकलो यहाँ से, चलो। ओ देखो ये टुक करके निकल गया। अब ये दो स्पाइडरमैन बचे हैं, इसको हम जल्दी निकाल देंगे। चलो स्पाइडरमैन उठो। चलो निकलो यहाँ से। अब ये निकलने का प्रयास कर रहा है। तो अभी ही निकल पाएगा। चलो निकलो। ये निकल गया। अब चाहेंगे इसको हम बहुत ही जल्दी भगा देते हैं। चलो ये दोनों निकल गए। अब ये दोनों, अब इसकी कंपटीशन की पार्टी है, तो थोड़ा सा इसका भी हम देख ही लेते हैं। चलो बैलून, अरे फूट ही नहीं रहा। चलो फोड़ो तुम लोग।